दोस्तों कॉप्सिल नेचुरल कफ सिरप क्या काम करती है? ये कफ मिटाता है, सीने में जकड़न होती है उससे राहत दिलाता है, गले में दर्द हो, जलन हो उससे राहत दिलाता है। मीन्स ये सर्दी में बार-बार होने वाली खाँसी और सर्दी लगती है तो उसके लिए आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है। मीन्स 3 तरीके से काम करता है। छाती में यदि जकड़न हो गई हो, ठंड लग जाती हो और गले में तकलीफ हो तो खा इस दवा को रिकमेंड किया जाता है। दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और यदि आपको पूरा वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है।